ट्रैक्टर की एक बात बताऊँ, अभी एक पीटीओ के लिए इसके पास कोई बटन ही नहीं है ना लीवर है कोई। ये जैसे टच डाउन करेगा अपने आप पीटीओ चालू हो जाता है इसका। पहली बार मैंने देखा, मैं भी सोच रहा था पीटीओ का बटन कहाँ है, इसका कोई डिलीवर होगा।